30 डेज चैलेंज का ये है डे 6। सुबह सुबह रखी थी बारिश, जिसके कारण आता हम बाहर घूमने। तालाब एकदम फुल था और हो रखी थी थोड़ी कीचड़। चिंटू से फाइट करके हम चले जाते हैं छत पे ठंडी ठंडी हवा खाने के बाद थोड़ा सा हम सुधारते हैं छप्पर सुधार कर और खाना खा के हम निकल जाते हैं बांदा की तरफ घूमने। बांदा घूमते घूमते हम आ जाते हैं वापस घर की तरफ। हो जाती है रात। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं गाइस जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए लाइक करें और सब्सक्राइब करें।